इसके पहले मतलब एक तो लास्ट बिफोर स्टार्टिंग जस्ट ये स्टार्ट करने से पहले मतलब अपना क्लास जिस दिन स्टार्ट हुआ उसके पहले लेटेस्ट मुझे डेंगू हुआ था। तो बहुत ही वीकनेस था और विजिंग और कफ का प्रॉब्लम तो था ही। लेकिन जब से ये क्लास स्टार्ट हो गया है मेरा विजिंग बहुत कम हो गया है, एनर्जी लेवल बढ़ गया है। और लास्ट एक 3-4 डेज से मैंने वॉक को जाना स्टार्ट कर दिया है। और पहले ऐसा होता था थोड़ा वॉक करती थी यार थोड़ा मतलब स्टेप्स ऊपर नीचे हो जाते थे तो विजिंग होता था। बिल्कुल मैं मतलब स्टेप्स ऊपर नीचे नहीं कर सकती थी, हम फर्स्ट फ्लोर पे रहते, अगर ग्राउंड फ्लोर पे एक बार भी जाके ऊपर आ गए तो विजिंग होता था। अभी वो तो बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। मैं कितनी बार जाके ऊपर आ सकती हूँ, वॉक कर सकती हूँ। आई स्टार्टेड गोइंग मॉर्निंग फॉर वॉक फॉर हाफ एन आवर, कंटिन्यूस वॉक कर सकती हूँ। थोड़ा सुबह एक बार और शाम को एक बार थोड़ा मेरा स्प्रे लगता है, लेकिन वो पहले वो दिन में उसका काउंट 3 बार 4 बार ऐसा था, तो अभी वो 2 के ऊपर तो आ गया है। आई एम फीलिंग वेरी एनर्जेटिक। तो थैंक यू सो मच।